मिर्ची बॉलीवुड अरमान ने जैसे कहा था कि एक गाने के बाद अरमान ने खुद एक गाना गाया वेर यू कैन डू अ कैरियोके वर्जन विद हिम एंड म्यूल से स्माइल करो और अरमान के साथ गाना गा लो यार, मौका सबको मिलेगा है कि नहीं सही अरमान? Yes, definitely. I want to take this opportunity to thank Viral, Saurabh. Can we have you guys on stage, please? Please. It's a very amazing occasion with the fans. And Gurpreet, can we... So let's, everybody, a huge round of applause for the team right here. That's Gurpreet sir from One Digital, that's Saurabh from Smule, and that's Viral sir. They all have, over the last 2 months, I think we have been talking, conversing on quite a few topics, and finally we thought, you know, we should do something for the fans, for the user base of Smule, and all of us came together for the love of music and for the love of the fans. Thank you so much. And now I guess we are... Yeah, we have some winners from this music. Yeah, jo circle ghum raha hai wo band kar dena please. Awesome. Chalo apna kaam ho gaya, laddu saam le dena. Nahi, mazak kar raha hu. Smule mein jo winners jeete hain and I'm going to call them on stage. Okay, can we hand these over to someone? Awesome. Well, so everyone will get an opportunity right now because आप सब आए अपना Saturday बना रहे हैं यहाँ पर सारे दोस्तों को अपने जलाना है hashtag अरमान ने डालना है hashtag अरमान मलिक से आज मैं मिल गई है सारे फोटो डाल लिए so we'll be inviting every one of you लेकिन आराम से है ना we'll are थोड़ा civilized लोग हैं हम लोग तो तीन चार चार जन को बुलाएंगे yeah, we'll be, I'm going to take a picture with everyone yeah, so, no but we just need some order नहीं तो फिर सब एक साथ आ जाएंगे फिर मैं थोड़ा pressure में रहूँगा Yeah, okay. So can we take a picture with this winners of Smule first? Cool. Can we take a picture? We're gonna have a picture of with the winners of Smule. Can we just take the guitar off stage? You take three people on stage. You will go take the picture and we'll leave from this side. ठीक है? Everyone cool? Okay. And हमने ambulance की व्यवस्था रखी है बाहर कोई नहीं सबके अरमान आज पूरे हो रहे हैं बता रहा हूँ सैटरडे ये होती है अपॉर्चुनिटी तीन बार अरमान मालिक फोटो ले रहे वाह Alright, so very civilized and disciplined manner, everyone gets an opportunity to take a picture. So please, आराम से आइए. Reception में जैसे आते हैं, शादियों के, बस वही वैसा ही माहौल है. But Arman is very sweet यार, अपने fans के लिए आया है, he's gonna make sure everyone gets a picture. Yeah, we are family, Armanians we are. चलिए थैंक यू सो मच बॉब आ जाओ अरे ब्रो सबके साथ फोटो लेनी चलो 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 प्लीज डोंट इंसिस्ट सो मच सबको फोटो लेने का चांस मिलना चाहिए चलो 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 कम ऑन गाइस सेल्फीयां बाद में वैसे यू नो अरमान मलिक टैंडल एंटोनी डांसर का 7 ऑफ इंस्टा Like, follow, yeah, my show 2 to 5, Monday to Saturday. I play Arman songs, so you can request Arman songs for Arman songs. I will not have Arman songs. Chali, chata bati karna, everyone should get an opportunity. Dada, sabko lago, nature, hai na? Chali, thank you so much. Ajay, come here, please. Thank you. Chali, chali, chali. अरमान के टीम से कोई अगर आ जाए कोई फैन जाके लॉट ऑफ गिफ्ट्स यहाँ पे आ जाए
Arman, Arman. Take the gifts. Arman. You have been giving everything, just take it, keep it behind. Asma, Asma, Asma. Yes, yes, yes. छोड़ मत कीजिए. तीन तीन जन को ही छोड़ रहा. चलिए चलिए. Group picture please. Thank you so much. हाँ जी. Okay done. चलिए. Thank you. चलो चलो जल्दी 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 जरा उठिए. जितना जल्दी आप लोग करेंगे उतना अच्छा. डोमियो जी के लिए ट्रेन मिलेगी. ट्रैफिक कम लगेगा. आज कम प्लीज. थैंक यू सो मच. बी केयरफुल व्हाइल यू स्टेप डाउन. ओह माय गॉड शी इज गोना क्राई. लुक या लुक या अरमान लुक या गाइस गाइस लुक या गॉट इट. Thank you. Sudhir. या सेल्फी मोड ऑन कर रही है. ये मतलब सेल्फी मोड, सेल्फी स्माइल, सेल्फी फेस, सेल्फी. चलो जल्दी कम ऑन. सेल्फी मोड ऑन एवरीवन प्लीज बिफोर यू कम ऑन स्टेज. एंड वंस यू डन क्लिकिंग द पिक्चर्स प्लीज एग्जिट फ्रॉम द लिफ्ट. आइए जल्दी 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 कम ऑन. लाइक एवरीवन कैन अच्छा लेट ऑल योर मार्लिंस कम ऑन स्टेज एंड क्लिक पिक्चर. इट्स अमेजिंग ऑलवेज यू नो परफॉर्मिंग फॉर फैंस. ये मैंने बहुत ही एक स्पेशल मीट एंड ग्रीट यू नो अरेंज किया था. फर्स्ट मीट एंड ग्रीट एक्चुअली इन बॉम्बे. एंड बॉम्बे में अभी तक कॉन्सर्ट नहीं हुआ है. सो माई फैंस ऑलवेज फेल्ट कि मैं उनके साथ नाइंसाफी कर रहा हूँ बॉम्बे वाले. तो उनके लिए आई डिड अ स्मॉल मीट एंड ग्रीट विच वॉज वॉट वी डिड टूडे. इन नो वे स्मॉल बिकॉज इट्स ऑलवेज द बिगेस्ट थिंग वेन आई एम विद माई फैंस. एंड उनके साथ यू नो म्यूज़िक प्यार सब कुछ जो एक साथ हम लोग बांट रहे हैं. आई थिंक इट्स अ ब्यूटीफुल फीलिंग. एंड मुझे बहुत दिल को बहुत खुशी मिलती है. जी ये एक्चुअली तीन महीने पहले जब मैं जब ठहर जा पे काम हो रहा था और ठहर जा बाहर आया अक्टूबर के लिए तब हम लोगों ने सोचा यू नो इस गाने को प्रमोट करने के लिए आई थिंक वी शुड डू समथिंग रियली कूल. एंड उसी टाइम पे स्म्यूल का एक हमें एसोसिएशन हुआ जहाँ पे मैं ठहर जा गा रहा था एंड लोग मेरे साथ गा सकते थे.
हाफ स्क्रीन मैं गा रहा था टहर जान, हाफ स्क्रीन पूरी दुनिया में कोई भी गा सकता था मेरे साथ. तो ऐसा एक हम लोग ने यू नो कैंपेन शुरू किया स्म्यूल पे, एंड आज हम लोग स्म्यूल के विनर्स को भी मिले, उनके साथ फ़ोटो लिया, उनको कंग्रेचुलेट किया, एंड 100 फैंस फ्रॉम मुंबई ऑल्सो केम टुगेदर. तो एक बहुत अच्छा सा माहौल बन गया, एंड स्म्यूल के कॉम्पिटिशन के ज़रिए ये जो प्लान है मीट एंड ग्रीट का वो भी बन गया, जो अभी तक बहुत टाइम से पेंडिंग था. बहुत सारे होते हैं, मतलब फ़ैन मोमेंट्स तो ढेर सारे हैं. एक टाइम मेरे ऊपर मतलब जंप भी कर गए थे जब मैं कॉन्सर्ट पे जा रहा था, व्हेन आई वाज गोइंग टू सिंग ऑन स्टेज. लेकिन वो जो भी करते हैं, अगर क्रेजी भी करते हैं तो प्यार से करते हैं, तो वो एक अच्छी बात है, एंड मैं अपने फैन से बहुत प्यार करता हूँ. फर्स्ट टाइम मैंने नन्हा मुन्ना राही हूँ करके जो गाना था उस पर परफॉर्म किया था स्टेज पर, मैं 3 साल का 4 साल का था, एंड स्टेज परफॉर्मेंस अभी तो मतलब ऐसा लगता है कि जैसे सुबह उठते हो, खाना खाते हो, आप नहाते हो, यू नो ऐसे रूटीन बन चुका है. तो मेरे लिए भी स्टेज परफॉर्मेंस अभी रूटीन बन चुका है. सो फॉर मी आई एम नॉट स्केयर्ड, नॉट नर्वस. लेकिन हाँ, जब आप बड़े स्टेजेस पे परफॉर्म करते हो तो थोड़ी सी नर्वसनेस होती है. आज तो ऑब्वियसली कोई नर्वसनेस नहीं, माई फैंस आर देयर विद मी, वो हर एक गाने का हर एक लाइन जानते हैं, तो अगर भूल भी जाऊँ तो उन लोग गा लेंगे. बहुत सारे, मैं एक्चुअली घर जाके खोलूंगा, उनको भी काफ़ी गिफ्ट्स मिले. आई यू नो गेव देम अ गुडी बैग ऑफ अरमान मलिक, जो बहुत सारी चीज़ें हैं, मैंने उनको स्पेशल चीज़ें दी हैं उस बैग में. तो बहुत सारी गिफ्ट्स मैंने दिए, उन्होंने मुझे बहुत गिफ्ट दिए, तो घर जाके मैं खोलूंगा, देखूंगा क्या क्या है. अभी फ़िलहाल 2-3 फिल्म प्रोजेक्ट्स हैं जो आई कांट स्पीक मच अबाउट इट बिकॉज प्रोडक्शन में है, एंड मेरे ख्याल से सितंबर अक्टूबर तक आ जाने चाहिए. ऑल्सो मैं अपने नेक्स्ट सिंगल की तैयारी कर रहा हूँ, जो अभी घर से निकलते ही आया था गाना, तो उसी तरीके से नॉन फिल्म सिंगल भी एक और प्लान कर रहा हूँ, तो बस उसकी तैयारी है. जी मैं बहुत एक्साइटेड हूँ, अभी तक टिकट मिली नहीं है. पूरी हाउसफुल जा रही है जहाँ पे भी जा रहे हो, तो मैं अभी थोड़े 2-3 दिन रुक के जाऊँगा आराम से, जब यू नो थोड़ा ठंडा हो जाए, क्योंकि अमेजिंग रिव्यूज़ आ रहे हैं. मैं रणबीर कपूर का बहुत बड़ा फ़ैन हूँ, एंड मुझे लगता था कि ये एक जो मूवी है वो बहुत बहुत इम्पॉर्टेंट है रणबीर कपूर के करियर के लिए, एंड मुझे लगता है कि रणबीर कपूर को अभी कोई नहीं रोक सकता, बिकॉज संजू आई थिंक उन्होंने पूरा कैरेक्टर को घोल लिया. अगर आप देखें टीज़र, ट्रेलर, पोस्टर, जो भी आप देखो, इट फील्स लाइक यू नो रणबीर कपूर इज़ संजय दत्त. थैंक यू सो मच, लव यू गाइस.